अस्सलाम दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर स्टोरेज फिक्स प्रॉब्लम अभी हम करेंगे। अभी सेटिंग आने के बाद हम स्टोरेज आने के बाद अभी हम बैक आएंगे। होम पेज पे अभी क्लिक मैंने कर दिया। अभी अब जीरो क्लीनर भी आएंगे। ये ऐप बहुत ही अच्छा है, अभी डाउनलोड करें। हम लोग कैसे भी कर सकते हैं ऐसे। अभी जितने भी ऐप है मेरे उन सब का कैसे अब मैं देखिए डाउनलोड निकाल दिया है जीरो क्लीनर को। इसका इन जितने भी ऐप्स है इन सब का कैसे हो डिलीट कर देगा, कैसे डिलीट कर रहा है ये सारा कैसे डिलीट कर देगा। और हमारे मोबाइल भी स्टोरेज है सबसे साफ और अच्छी हो जाएगी। आप देख तो रहे हैं कि इतनी ज़्यादा स्टोरेज ऐप लेके बैठे हुए होते हैं जिन भाइयों के स्टोरेज का मसला है वो ये है। मेरी वीडियो 100% फिक्स प्रॉब्लम आप लोग को निकाल देगी। मेरी वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें। हम देखें मेरी 19 MB रह गई है सारी। ठीक ठाक फॉलो वॉचिंग। ओके बाय।